चाषी सरकार आनिले खुशी खबर जदि आपण मैंने भी जड़े जड़े चाषी आपण मैंने भी सोसाइटी रे धान बिक्री करुछंती तेबे एणिकी आपण मानकु पूर्व अपेक्षा मिलिबो अधिक टंका कारण एबे सरकार धानर एमएसपी को वृद्धि करिसेंती जहा द्वारा चाषी को क्विंटाल पिछा मिलिबो अधिक टंका तेबे एमएसपी केते टंका को वृद्धि हला एवं कोन रहिछि संपूर्ण अपडेट मु आपण मानकु ए वीडियो रे जणिबा को जाउछि सेते वीडियो को आदौ स्किप न करी शेष पर्यंत देखंतु बस ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु एवं एई भली अपडेट देखिबा को चाहुथिले हम चैनल को सब्सक्राइब करंतु एवं पाखरे थिबा घंटी चिन्ह को दबाई दियंतु कारण आपण माने तो वीडियो देखुछंती तेतो चैनल को सब्सक्राइब करूनांती तेणु दया करी सब्सक्राइब करिनियंतु तेबे आसीथिबा अपडेट अनुसार राज्य रे चाषी मानक हित को दृष्टि रे रखी राज्य सरकार पक्षरु नवेम्बर पहिला रे एक गुरुत्वपूर्ण निष्पत्ति निया जायछि तेबे खरीफ ऋतु लागि क्विंटाल पिछा धानर सर्वनिम्न सहायक मूल्य बा एमएसपी बाबद को अतिरिक्त 69 टंका वृद्धि करिसंती तेबे वर्धित एमएसपी अनुसार एणिकी चाषी को क्विंटाल पिछा 2300 बदल रे मिलिबो 2369 टंका जहाँकि साधारण धान बाबद को मिलिबो एहा परे राज्य सरकार इनपुट सब्सिडी मिसाइबा परे धान क्विंटाल पिछा 3100 बदल रे 3169 टंका हेबो एवं ए नै राज्य सरकार खाद्य जोगाण और खाउटी कल्याण विभाग पक्षरु नवेम्बर पहिला रे विज्ञप्तिनामा जारी होईछि विज्ञप्ति रे विभागीय प्रमुख सचिव संजय कुमार सिंह दर्शाइछंती तेरे साधारण धान क्विंटाल पिछा खरीफ लागि 2369 टंका धार्य करा जायथिया बेले ग्रेड ए धान क्विंटाल पिछा 2389 टंका रही एवं एथिरे राज्य सरकार इनपुट सब्सिडी 800 टंका मिसाइले ग्रेड ए धान क्विंटाल पिछा 3189 टंका चाषी माने पाइबे तबे ये थिला किछि खुशी खबर जदि आपण माने भी जणे जणे चाषी एवं आपण माने भी सोसाइटी रे धान बिक्री करूछंती तबे एणिकी आपण माने को मिलिबो 3169 टंका सरकार एथिरे 69 टंकार वृद्धि करिसंती तबे आपण माने जानिले वीडियो को शेयर करी निज सांग मानकु जणांतु जहा द्वारा सेमान भी अपडेट को पाई परिबे तबे रहउची जय जगन्नाथ।